video we'll be solving arithmetic questions from CAT 2023 slot 1. What we have been given is कि भाई Brinda went on a 8-hour trip in a car. Before the trip, the car had traveled a total of x kilometers, where x is a whole number and is palindromic. Palindromic मतलब कि whether you write it from the front or the back, the number is not going to change its value, right? At the end of the trip, the car had traveled a total of 26,862, which is again a palindromic number. If Brishti never drove at more than 110 kilometers per hour, then the greatest possible average speed at which she drove during the trip is. सिंपल सी बात है, मान लेते हैं कि जो मेरी एवरेज स्पीड थी ड्यूरिंग द ट्रिप दैट वाज s, राइट? तो टोटल डिस्टेंस ड्यूरिंग द ट्रिप कितना हो जाएगा बॉस? 8 आवर की ट्रिप थी, s की एवरेज स्पीड थी, मेरा हो जाएगा 8s, करेक्ट? ओके, लेट्स से कि बिफोर द ट्रिप द टोटल डिस्टेंस कवर्ड वाज x किलोमीटर. अच्छा, व्हाट इट्स बीन गिवन ओनली, राइट? So what do we know is that my x is going to be equal to, see, total I have traveled 26,862. During the trip I have traveled 8s. Now when I subtract these two values, I will be getting the distance before the trip, right? And now I have been given some options. The only thing you have to do is कि भाई you have to calculate, you need to know the average speed to get the value of x, correct? Average speed के options have been given. And among the options, when you will see, there is only one option, that is option number B, which will satisfy your condition that 26,862 minus 800 will give you 26,062, which is again going to be a palindromic number, which was the condition for the value of x. So the correct answer for this question is going to be option number B, 100. So guys, moving on to the second question. In this question मेरे को क्या दिया है कि in an exam the average marks of 4 girls and 6 boys is 24. Each of the girl has same marks and each of the boy has same marks, right? If the marks of any girl is at most double the number of marks of any boy but not less than the marks of any boy, that means girl के जो marks हैं हमारे वो boy के या तो equal है या उसका double हो सकते हैं at max, उसके बीच की कोई भी value possible है. Then the number of possible distinct integer values of the total marks of 2 boys and 6 girls is, right? तो पहला पॉइंट ये है कि यार दोनों के मार्क्स जो है इक्वल हो सकते हैं, राइट? मेरे पास कितनी गर्ल्स है? मेरे पास 4 गर्ल्स है, मेरे पास 6 बॉयज हैं. अगर इनका एवरेज मेरे को 24 चाहिए, दोनों के मार्क्स को मैं इक्वल अगर ले लेता हूँ, राइट? तो इसका मतलब क्या होगा? गर्ल्स के लिए मिनिमम पॉसिबल स्कोर मेरे पास क्या आ जाएगा? गर्ल्स के लिए मिनिमम पॉसिबल स्कोर मेरे पास 24 आ जाएगा, कि सभी का स्कोर 24, राइट? सभी का स्कोर 24 है. दैट इज वन पॉसिबिलिटी दैट आई हैव, करेक्ट? दूसरा पॉसिबिलिटी ये है कि यार देखो, दूसरा पॉसिबिलिटी है कि गर्ल्स का जो स्कोर है वो बॉयज का डबल हो सकता है. तो अगर एक बॉय का स्कोर x है तो गर्ल का स्कोर 2x हो सकता है, करेक्ट? अच्छा, ये रेशियो मेरा 2:3 का रेशियो है, राइट? तो अगर हम निकालने की कोशिश करें अपने एवरेज वाले फॉर्मूला से, मेरे को क्या मिलेगा? भाई मेरे पास लेट्स से 2 गर्ल्स हैं, उनका स्कोर जो है 2x है, करेक्ट? एंड देन आई हैव 3 बॉयज हु स्कोर इज 6. अब तुम 4 और 6 लेकर के करोगे, इवेंचुअली वो कैंसिल आउट हो ही जाना है उसको, राइट? डिवाइडेड बाय 5, करेक्ट? एंड दिस इज इक्वल टू 24, करेक्ट? यही एवरेज मेरा 24 बोल रहा है. वैल्यू क्या है यहाँ पे मेरी? 4x प्लस 3x इज इक्वल टू 24, और 24 इंटू 5 यहीं पे कर लेते हैं. आई गेट 120, राइट? अब यहां से मेरे को क्या मिला? यहां से मेरे, सॉरी, दिस इज 3x. द एंटायर थिंग इज 7x इज इक्वल टू 120 एंड माई x बिकम्स इक्वल टू 120/7. एंड मेरे को गर्ल्स के स्कोर के रिलेटेड में बातचीत करनी है, तो इट्स 2x का वैल्यू हो जाएगा, दैट माय वैल्यू इज 240 डिवाइडेड बाय 7. 240 डिवाइडेड बाय 7. अच्छा, अगर हम देखें 240 डिवाइडेड बाय 7 एग्जैक्टली होता क्या है? इट्स समवेयर गोइंग टू बी क्लोज टू 34 पॉइंट. सो 210 तक जाएगा आपका 30, देन 28 एंड 0.2 इज 38, 34.28 समथिंग. दिस इज गोइंग टू बी इक्वल टू, राइट? तो मेरे को यहां से क्या मिला कि जो मेरा गर्ल्स का स्कोर है वो 24 से लेकर के 34.28 तक कुछ भी हो सकता है, करेक्ट? बट मेरे को क्वेश्चन क्या फाइंड आउट करना है? मेरे को 2 बॉयज एंड 6, सॉरी, this won't be 2 boys, this is going to be 2 girls, right? I wrote it wrong. This is 2 girls and 6 boys, correct? This is 2 girls and 6 boys, ठीक है? 2 गर्ल्स एंड 6 बॉयज का मेरे को देखना है कि उनके टोटल नंबर के लिए मेरे पास कितने डिस्टिंक्ट पॉसिबल इंटीजर्स पॉसिबल, करेक्ट? अच्छा, इफ यू सी, मेरे को क्या बोल रहा था कि 4 गर्ल्स एंड 2 बॉयज, इनका सम कितना दिया है? मेरे को 240 दिया है. मेरे को क्या निकालने को बोल रहा है? 2 गर्ल्स 6 बॉयज, 2 गर्ल्स एंड 6 बॉयज निकालने को बोल रहा है, और इसकी वैल्यू मेरे पास इंटीजर में पूछ रहा है क्या आ सकती है, करेक्ट? अगर तुम यहां से सब्ट्रैक्ट करते हो, राइट,
सो वन थिंग इज श्योर कि 240 में से एक इंटीजर अगर माइनस करोगे तो एक इंटीजर वैल्यू मिलेगी, करेक्ट, एक इंटीजर वैल्यू मिलेगी। 6 बॉयज इज गॉन, 4 गर्ल्स में से 2 गर्ल्स माइनस होंगी, मेरे पास 2 गर्ल्स बचेगी। तो मेरे को एक बात पता है कि मेरे 2 गर्ल्स का जो टोटल आने वाला है दैट इज गोइंग टू बी एन इंटीजर। मेरे को पता है कि गर्ल्स का जो मार्क है वो 24 से लेकर के 34.28 तक पॉसिबल है, करेक्ट। तो अगर तुम देखो 24 पॉसिबल है, 25 पॉसिबल है, 26 पॉसिबल, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, ये 10 वैल्यूज तुम्हारी 24 से लेकर के 33 तक जो भी तुम्हारे वैल्यूज हैं यहाँ पे, राइट, ये सारे पॉसिबल है। इवन 34 बिकॉज 34.28 तक जा सकते हैं, करेक्ट। तो 34 तक की वैल्यूज हो गई, ये आपकी 11 वैल्यूज। अच्छा, इसके अलावा मेरे को क्या बोल रहा है कि 2 गर्ल्स का सम जो है इंटीजर आना चाहिए, सिंगल गर्ल का जरूरी नहीं कि इंटीजर है, राइट। तो अगर तुम्हारा स्कोर 24 किया गया, एक गर्ल का 24.5 हो जाता है, तो अभी तुम्हारा 2 गर्ल का सम 49 हो जाएगा, 25.5 पे वो 51 हो जाएगा, करेक्ट। तो मेरे पास और कौन सी वैल्यूज इंक्लूड हो रही हैं मेरे 2 गर्ल्स के नंबर में? मेरे पास हो रही है 24.5, 25.5, 26.5, 27.5, 28.5, 29.5, 30.5, 31.5, 32.5, 33.5। सो ये 10 वैल्यूज भी मेरी ऐड हो रही है। 34.5 नहीं आएगा क्योंकि मैक्सिमम लिमिट मेरे पास 34.28 की अवेलेबल है, करेक्ट। So how many are there? 11 यहाँ से, 10 यहाँ से. That is the correct answer and the final answer of distinct possible integers that are possible as the total marks is going to be equal to 21. Moving on to third question guys. मेरा question जो है mixture allegation से है. मेरे को क्या बोलता है कि एक mixture P is formed by removing a certain amount of coffee from a coffee jar and replacing the same amount with cocoa. तो एक pure coffee का jar था, उसमें से जो है एक certain amount मैंने coffee हटाया, उसमें कोकोआ डाला, उस मिक्सचर को मैंने नाम दिया पी का, करेक्ट। फिर क्या बोलता है कि द सेम अमाउंट इज अगेन रिमूव फ्रॉम दिस मिक्सचर पी, दोबारा इसी पी से निकाला एंड रिप्लेस्ड विद सेम अमाउंट ऑफ कोकोआ पाउडर टू फॉर्म अ न्यू मिक्सचर क्यू। तो जो दोबारा रिप्लेसमेंट करा, उस रिप्लेसमेंट के बाद जो मिक्सचर बना बस उसको हमने नाम दे दिया क्यू, राइट। बिल्कुल बेसिक रिप्लेसमेंट का कॉन्सेप्ट है, बस इस तरीके से क्वेश्चन बनाया है कि थोड़ा घुमा रहा है हम लोग, राइट। मेरे को क्या बोलता है, रेशियो ऑफ कॉफी एंड कोकोआ इन क्यू इज 16:9। तो रिप्लेसमेंट में क्या होता है भाई, एक प्योर सब्सटेंस होता है हमारे पास, उसको एक बार रिप्लेस किया, 2 बार रिप्लेस किया, उसके बाद हमको कॉन्सेंट्रेशन मिलता है, राइट। तो भाई मान लेते हैं कि जो इनिशियल क्वांटिटी थी मेरे पास कॉफी की वो x है, राइट। x में से मैंने a पार्ट रिमूव किया, करेक्ट, x में से मैंने a पार्ट रिमूव किया। ये इनिशियल क्वांटिटी को x मानने की बजाय और बेहतर वे ये है कि हम उसको a मान लेते हैं कि भाई सॉरी 1 मान लेते हैं, क्योंकि अगर प्रोपोर्शनली देखोगे तो अगर पूरा जार फुल है तो हम उसको कंप्लीट 1 यूनिट मान सकते हैं, राइट। तो 1 यूनिट में से ए पार्ट निकाला और ऐसा मैंने किया 2 बार। 2 बार करने के बाद मुझे क्या मिलता है, इक्वल में हम क्या रखते हैं, जो मेरा ओरिजिनल सब्सटेंस रहता है उसके कॉन्सेंट्रेशन को रखते हैं। तो मेरा कॉन्सेंट्रेशन क्या आ रहा है, कॉफी कितना आ रहा है 16 आ रहा है, कोकोआ कितना आ रहा है 9 आ रहा है। तो कॉफी इज टू कोकोआ मतलब कॉफी इज टू फुल कितना होगा, एंटायर कितना होगा 16/25 होगा, करेक्ट। अंडर रूट ले लो 1 माइनस ए इज इक्वल टू 4 डिवाइडेड बाय 5। यहां से मेरे को ए का वैल्यू क्या मिला, ए को मेरे को मिला 1/5। दैट सिंपल सा मतलब ये है कि हर बार जो मैं अमाउंट निकाल रहा था दैट इज इक्वल टू 1/5 और 20% ऑफ द पार्ट में रिप्लेस कर रहा, करेक्ट। तो ये मेरे पहला रिप्लेसमेंट, जब मेरे पास 1 कंप्लीट था, मैंने 20% या फिर 1/5 बोले तो निकाला और 1/5 मैंने कोकोआ डाला, राइट। तो मेरा पी वाला मिक्सचर फॉर्म हुआ था। तो पी में मेरा कोकोआ कितना आया, केवल 1/5 आया। और क्यू में मेरे को कोकोआ यहाँ पे पता है कि क्यू से मेरा कितना है 9/25 है, राइट। तो मेरे को पी में कोकोआ का वैल्यू पता है, मेरे को क्यू के अंदर कोकोआ का वैल्यू पता है। मेरे से सवाल क्या पूछता है, पी टू क्यू में कोकोआ कितना था, तो कितना होगा भाई 1/5 डिवाइडेड बाय 9/25, करेक्ट। सो दिस गोज 5 टाइम्स, अल्टीमेटली दिस बिकम्स व्हाट, दिस बिकम्स 5:9, correct. So 5:9, that is option number C will be your correct answer for this question. Moving on to fourth question guys, मेरे को क्या बोलता है कि the salary of 3 friends Sita, Geeta and Meeta are in ratio 5:6:7. First year में they get a salary hike of 20, 25 and 20% respectively. Second year में Sita और Meeta को क्या hike मिला 40% and 25% respectively. And the salary of Geeta becomes equal to the mean salary of 3 friends, right? The salary hike of Geeta in second year is. सिंपल सी बात है भाई, मान लेते हैं कि मेरा सीता, गीता, मीता, राइट। सीता का मेरा सैलरी कितना है 5x मान लेते हैं, गीता का 6x मान लेते हैं, मीता का 7x मान लेते हैं, करेक्ट।
अगर इसको 20% का हाइक दोगे कितना हो जाएगा, इसका सैलरी 6x हो जाएगा। इसको 25% का हाइक दोगे इसका सैलरी 7.5x हो जाएगा, और इसको 20% का हाइक दोगे इसका सैलरी 8.4x हो जाएगा। करेक्ट। अच्छा दोबारा इसको अब 40% का हाइक दे दोगे तो क्या होगा भाई, 40% का हाइक मिलेगा तो कितना हो जाएगा, 242.4 बढ़ेगा, मेरा 8.4x इसका सैलरी हो जाएगा। करेक्ट। इसको अगर 25% का हाइक मिलेगा तो 84 डिवाइडेड बाय 2 इज 42, 21 ये हो जाएगा मेरा 10.5x। करेक्ट। ये हो गई इन दोनों की सैलरी। इसकी सैलरी में मुझे इंक्रीमेंट नहीं पता है, मैं मान लेता हूं इसकी सैलरी y है। करेक्ट। अब मेरे को एक बात बताओ, मान लो मेरे को 2, 3 और 4 का लेट्स से एवरेज आउट करना है, ठीक है, या कोई 2, 3, 4 नहीं लेते हैं, एक रैंडम वैल्यूज में मैं तुमको समझाता हूँ कि यार अगर मान लो कि तुमको 3 अलग अलग वैल्यूज है, लेट्स से A B C, इन तीनों का एवरेज निकालना है और मुझे पता है इन तीनों का एवरेज A के इक्वल है। करेक्ट। तो एक सिंपल सी बात क्या मैं ये बोल सकता हूँ कि मेरा A का जो वैल्यू है वो इन दोनों के एवरेज के इक्वल है। क्यों भाई, क्योंकि अगर आप जब एवरेज ऐड करते हो, तीन नंबर्स जो भी नंबर्स आप ऐड कर रहे हो, ठीक है, अगर वही सेम एवरेज में आ रहा है तो अगर सेम वैल्यू उसमें से घटाते जाओगे और एक ऑब्जर्वेशन कम करते जाओगे, एवरेज तो फिर वही रहने वाला है। तो एक सिंपल सी बात ये हुई कि मेरा जो A है दैट इज गोइंग टू बी इक्वल टू द एवरेज ऑफ अदर टू, क्योंकि A इज द एवरेज वैल्यू ऑफ ऑल थ्री, उसमें से A निकाला, एक ऑब्जर्वेशन भी कम करी, कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा मेरे इक्वेशन के ऊपर। सो फ्रॉम हियर व्हाट आई कैन से इज कि मेरा जो y का वैल्यू आ रहा है यहां से, दैट इज व्हाट, दैट इज द एवरेज वैल्यू ऑफ दीज टू। राइट। इन दोनों का एवरेज वैल्यू क्या आएगा भाई, 10.5x 8.4x डिवाइडेड बाय 2, ये कितना हो रहा है तुम्हारा 18.9x 18.9x डिवाइडेड बाय 2, इसका वैल्यू कितना हो जाएगा 9.45x। दैट सिंपली मींस व्हाट कि जो मेरा गीता का सैलरी था दैट वाज 9.45x इन द सेकेंड ईयर। राइट। तो यहां से यहां आने में क्या इंक्रीमेंट मिला होगा, वो कैसे निकालेंगे अपन, 9.45x divided by 7.5x, this gives you a value of 1.26। 1.26 का सिंपल सा मतलब क्या है कि 26% का मेरा इंक्रीमेंट हुआ है। ऑप्शन नंबर ए विल बिकम माय। मूविंग ऑन टू द फिफ्थ क्वेश्चन गाइस, मेरे को क्या बोलता है that Geeta sells two objects A and B at the same price such that she makes a profit of 20% on object A and a loss of 10% on object B. If she increases the selling price such that objects A and B are still sold at equal price and a profit of 10% is made on object B, then the profit made on object A will be nearest to। एक सिंपल सी बात है, मेरे को क्या बोला, सेलिंग प्राइस दोनों का सेम है, मान लेते हैं मेरा सेलिंग प्राइस 100x है दोनों का। करेक्ट। कॉस्ट प्राइस ऑफ ए कितना होगा भाई, कॉस्ट प्राइस पे 20% अबव हुआ है तो सेलिंग प्राइस डिवाइडेड बाय प्रॉफिट परसेंटेज इज 1.2, मेरे को कॉस्ट प्राइस क्या मिला 83.33x। करेक्ट। फिर आता है कॉस्ट प्राइस ऑफ बी। कॉस्ट प्राइस ऑफ बी कितना होगा बॉस, 100x डिवाइडेड बाय 0.9। 0.9 क्यों, क्योंकि मेरे को 10% का लॉस हुआ है तो 0.9 से डिवाइड करेंगे, we'll get the cost price of B as 111.11x। करेक्ट। फिर क्या बोलता है कि एक ऐसे प्राइस पे बेचा जिस प्राइस पे B पे मेरे को 10% का प्रॉफिट मिल रहा है। दैट सिंपली मींस दैट 10% का प्रॉफिट ऐसे निकालेंगे, 1.1 से मल्टीप्लाई करेंगे, इसका मतलब मेरा सेकंड टाइम सेलिंग प्राइस कितना है 122.22x मेरा सेलिंग प्राइस है। राइट। तो ए का जो कॉस्ट प्राइस है वो ये है, सेलिंग प्राइस इस बार ए का ये है, तो प्रॉफिट परसेंटेज कितना होगा, व्हाट विल यू डू, 122.22x डिवाइडेड बाय 83.33x। करेक्ट। ये आएगा आपका 1.46667 के आसपास, बट क्योंकि मेरा क्वेश्चन ही नियरेस्ट टू में है दैट सिंपली मींस अप्रोक्सीमेटली मेरे को बोझा है। एग्जैक्ट मेरा 46.67% का प्रॉफिट है, बट अमंग द ऑप्शंस इफ यू विल सी 47% इज द क्लोजेस्ट एंड दैट इज गोइंग टू बी योर करेक्ट आंसर। मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर 6, मेरे को बोलता है कि अरविंद ट्रेवल्स फ्रॉम A to B and Surbhi travels from B to A. Both are starting at the same time along the same route. Now after meeting each other, Arvind takes 6 hours to reach town B while Surbhi takes 24 hours to reach town A. If Arvind travel at a speed of 54 km/h, then the distance in kilometers between B and A is. Right? तो जब भी ये कॉन्सेप्ट आता है समझने की कोशिश करना कि दो लोग सेम टाइम पे या किसी भी टाइम पे स्टार्ट करते हैं, वो एक दूसरे की तरफ आते हैं, आपस में मिलते हैं, देन अपनी अपनी रिस्पेक्टिव डेस्टिनेशंस पे चले जाते हैं। राइट। अच्छा, जो इसका स्टार्ट था वो इसका एंड है, जो इसका स्टार्ट था वो इसका एंड है। राइट। सो दैट्स द टाइप वी आर टॉकिंग। ठीक है, कि दो लोग इधर उधर से आए, आपस में मिले, अपनी अपनी पोजीशंस पे चले गए। एक डायरेक्ट फॉर्मूला अप्लाई होता है यहाँ पे, प्रोडक्ट ऑफ टाइम टेकन बिफोर मीट
is equal to product of time after meet. करेक्ट? अच्छा, तो दोनों लोग सेम पॉइंट पे सेम टाइम पे स्टार्ट किए, राइट? और जहां पर भी मिले, अब 10 बजे स्टार्ट किए हो, 3 बजे मिले हो, बट दोनों ने ही 10 बजे स्टार्ट किया, 3 बजे मिले। दोनों ने अगर 8 बजे स्टार्ट किया और शाम को 5 बजे मिले, तो भी दोनों का जो टाइम ट्रेवल्ड बिफोर मीट है वो दोनों के लिए कांस्टेंट होने वाला है। सो लेट्स अज्यूम कि जो टाइम टेकन बिफोर मीट है वो मेरा x है, करेक्ट? सो x फॉर अरविंद एंड x फॉर सुरभि, प्रोडक्ट ऑफ टाइम टेकन बिफोर मीट इज इक्वल टू प्रोडक्ट ऑफ टाइम टेकन आफ्टर मीट का सिंपल सा मतलब हुआ 6 into 24। दैट सिंपली मीन्स कि मेरा x स्क्वायर का वैल्यू हुआ 144 एंड मेरा x का वैल्यू हो गया 12। ऑब्वियसली वी आर नॉट गोइंग टू कंसीडर -12 क्योंकि टाइम मेरा नहीं है कि -12 में पॉसिबल है। तो अरविंद ने मीटिंग के पहले ही वाज व्हाट वॉकिंग और ट्रैवलिंग एट फॉर 12 आवर्स एंड मीटिंग के बाद ही अगेन ट्रैवल्ड फॉर 6 आवर्स। सो इन टोटल व्हाट इज द अमाउंट ऑफ टाइम दैट अरविंद ट्रैवल्ड फॉर? इट्स 18 आवर्स। अब किस स्पीड से ट्रैवल कर रहा है? 54 की स्पीड से ट्रैवल कर रहा है। तो टोटल डिस्टेंस कितनी कवर करेगा? 972 किलोमीटर्स is the amount of distance that Arvind is going to cover in the entire journey, and that's going to be your correct answer. Moving on to question 7 guys. मेरे को क्या बोलता है कि amount of job अमल, सुनील and कमल can do individually in a day. तो in a day की बात कर रहा है, वो किसमें? हार्मोनिक प्रोग्रेशन के अंदर है, राइट? तो अगर in a day मेरा हार्मोनिक प्रोग्रेशन के अंदर है, जो अमाउंट ऑफ वर्क दैट इज डन पर डे, अगर हम उसका रिवर्स करते हैं तो मेरे को क्या मिलता है? द नंबर ऑफ डेज टेकन, राइट? तो रिवर्स करेंगे तो मेरे को मिलेगा नंबर ऑफ डेज, और अगर हम हार्मोनिक मीन का रिवर्स करते हैं तो हमको क्या मिलता है? अरिथमेटिक प्रोग्रेशन मिलता है। तो मेरे को इससे क्या पता चला कि जो नंबर ऑफ डेज है टेकन बाय देम टू कंप्लीट एनी जॉब, दैट इज गोइंग टू बी इन अ अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, राइट? अब मेरे को क्या बोलता है? कमल टेक्स ट्वाइस एज मच टाइम एज अमल टू कंप्लीट द जॉब। तो मान लेते हैं कि अमल है, कमल है एंड सुनील है, करेक्ट? क्योंकि इस ऑर्डर में वो हार्मोनिक प्रोग्रेशन में है। अगर अमल मेरा 2y डेज लेता है काम कंप्लीट करने के लिए, तो कमल मेरा 4y डेज लेता है काम कंप्लीट करने के लिए। अब अगर मेरे को सुनील को इनके अरिथमेटिक मीन में लेकर के आना है, दैट सिंपली मींस दैट सुनील करता है 3y नंबर ऑफ डेज, करेक्ट? इसके बाद मान लेते हैं कि यार जो मेरा टोटल वर्क है, लेट्स से एक सर्टेन काम हम कर रहे हैं जिसका मेरा टोटल वर्क मेरा 12 यूनिट्स के इक्वल है, राइट? तो अगर मेरा टोटल वर्क 12 यूनिट्स के इक्वल है, तो अमल एक दिन में कितना काम करेगा? 12 यूनिट्स करना है, और वो 2y डेज में कंप्लीट करता है। तो नंबर ऑफ यूनिट्स डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ डेज, दैट इज 6 डिवाइडेड बाय y यूनिट्स वो काम कंप्लीट करता है पर डे। सुनील कितना करता है? 4 डिवाइडेड बाय y यूनिट्स करता है, और कमल कितना करता है? 3 डिवाइडेड बाय y यूनिट्स पर डे काम करता है। तो अब हमको तीनों की एफिशिएंसी के बारे में पता है, करेक्ट? नेक्स्ट मेरे को क्या बोलता है कि अमल ने कितने दिन काम किया? 4 दिन। सुनील ने कितने दिन काम किया? 9 दिन। तो अगर अमल इस एफिशिएंसी से 4 दिन काम करेगा, सो ही विल बी डूइंग व्हाट? 24 बाय y यूनिट्स। अगर सुनील अगर मेरा 4 बाय y की एफिशिएंसी से 9 डेज काम करेगा, तो ही विल बी डूइंग 36 बाय y यूनिट्स, करेक्ट? और उसके बाद क्या बोलता है कि कमल नीड्स टू वर्क फॉर 16 डेज टू फिनिश द जॉब। तो कमल और कितना काम करेगा? 16 डेज। तो 16 डेज में कितना काम हो जाएगा? 48 डिवाइडेड बाय y। टोटल वर्क मेरे पास कितना हो गया गाइस? एलसीएम ले लो, y हो गया यहाँ पे, ऊपर में तीनों का समेशन आ जाएगा। दिस इज गोइंग टू बी व्हाट? 36 प्लस 24 इज 60, 60 प्लस 48 इज 108। तो जो इस बार तीनों मिलकर के काम कर रहे हैं, दैट इज इक्वल टू व्हाट? 108 डिवाइडेड बाय y यूनिट्स का टोटल काम है। अब पूछ रहा है कि सुनील को अकेले करने में, व्हाइल वर्किंग अलोन, कितने दिन लग जाएंगे, राइट? तो कितना काम है मेरे पास? 108 डिवाइडेड बाय y। सुनील पर डे कितना काम कर सकता है? सुनील कर सकता है 4 बाय y, राइट? ये वैल्यू क्या हो जाएगी? y से y कैंसिल, 108 डिवाइडेड बाय 4 इज इक्वल टू 27। तो सुनील को अकेले करने में कितने दिन लग जाएंगे गाइस? 27 डेज विल बी द करेक्ट आंसर फॉर दिस। मूविंग ऑन टू द लास्ट क्वेश्चन ऑफ अरिथमेटिक, मेरे को क्या बोलता है कि अनिल इन्वेस्ट ₹22,000 इन अ स्कीम फॉर 6 years at 4% per annum, compounded half yearly. Sunil invests in same scheme for 5 years. After 5 years, he withdraws his money and invests it for 1 year at 10% simple interest, right? If the amount received by the two after 6 years is same, find the initial investment of Sunil. तो अनिल का 6 years बाद क्या होगा भाई अमाउंट? This is going to be what? 22,000 multiplied by 1 plus 4 by 100 to the power 6. But since the compounding is done half yearly, here you will be multiplying it with 2, here you will be multiplying it with 2.
right? So effectively this would change into what? 22,000 multiplied by 1.02 to the power 12. So this is the amount that Anil will be receiving after 6 years, right? Now moving on to Sunil ka amount, right? Sunil ka amount. So this is going to be what? Let's say this is P he is investing, right? And he is investing it only for 5 years. तो सिंपल सी बात है, जो मेरा टोटल अमाउंट होगा that will be 1.02 to the power 10, करेक्ट? एंड उसके आगे क्या होगा? फिर उसने क्या किया कि he invested it again for 1 year at 10%. तो another 10% he is going to earn, right? तो सुनील ने कितने पैसे कमाए? सुनील ने इतने पैसे पाए, अनिल को इतने पैसे मिले. मेरे को क्या बोला है कि जो टोटल अमाउंट था दोनों का इक्वल था. दैट सिंपली मींस व्हाट? 22,000 मल्टीप्लाइड बाय 1.02 to the power 12 is equal to P multiplied by 1.02 to the power 10 multiplied by 1.1. Correct? Now this is gone, this is gone, this only we are left with power 2. Correct? Now the value of P is going to be what? 22,000 multiplied by 1.02 to the power 2 divided by 1.1. I think this is going to be 20,880 rupees. So that would be the correct answer for this.